चले अभी स्टार्ट चले। बड़ा अच्छा बनता है। इसके अंदर जो है दूध होते हैं, अंडे होते हैं, उसके बाद ये पराठा तैयार होता है, ये पूरी पराठा। चॉपर में डाल के दे उसको, होश में खड़ा हुआ अगर क्या हो गया तभी खराब है। मुझे मायो वाला दे बेटा, मायो वाली बोतल देना, मायो और केचे वाली दोनों दे, दोनों दे। बनाया पहले नहीं बनाया था।